हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसका शीर्षक उल्लू का राज्याभिषेक है। इस कहानी में कौवों और उल्लुओं की शत्रुता बड़ी पुरानी है, मगर कितनी पुरानी और क्यों है, इसका विचार कम ही लोगों ने किया अथवा करना चाहा। बौद्ध परंपरा में उपर्युक्त दो शत्रुओं के वैमनस्य की एक कथा प्रचलित है। यहाँ वही कथा एक बार फिर सुनाई जा रही है। संबोधि प्राप्त करने के बाद बुद्ध जब श्रावस्ती स्थित जेतवन में विश्राम कर रहे थे तो उनके अनुयायियों ने उन्हें उल्लुओं द्वारा अनेक कौवों की संहार की सूचना दी। बुद्ध ने तब यह कथा सुनाई थी। सृष्टि के प्रथम निर्माण चक्र के तुरंत बाद मनुष्यों ने एक सर्वगुण संपन्न पुरुष को अपना अधिपति बनाया। जानवरों ने सिंह को तथा मछलियों ने आनंद नाम के एक विशाल मत्स्य को। इससे प्रेरित होकर पंछियों ने भी एक सभा की ओर उल्लू को भारी मत से राजा बनाने का प्रस्ताव रखा। राज्याभिषेक के ठीक पूर्व पंछियों ने 2 बार घोषणा भी की कि उल्लू उनका राजा है, किंतु अभिषेक के ठीक पूर्व जब वे तीसरी बार घोषणा करने जा रहे थे तो कौवे ने कांव-कांव कर उनकी घोषणा का विरोध किया और कहा, क्यों ऐसे पक्षी को राजा बनाया जा रहा था जो देखने से क्रोधी प्रकृति का है और जिसकी एक वक्र दृष्टि से ही लोग गर्म हांडी में रखे तिल की तरह फूटने लगते हैं। कौवे के इस विरोध को उल्लू सहन न कर सका और उसी समय वह उसे मारने के लिए झपटा और उसके पीछे पीछे भागने लगा। तब पंछियों ने भी सोचा कि उल्लू राजा बनने के योग्य नहीं था, क्योंकि वह अपने क्रोध को नियंत्रित नहीं कर सकता था। अतः उन्होंने हंस को अपना राजा बनाया। किंतु उल्लू और कौवों की शत्रुता तभी से आज तक चलती आ रही है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर करें।